हेलो फ्रेंड, सक्सेस मिरर में आपका स्वागत है। मेरा नाम है नितिन गुप्ता और आज का हमारा टॉपिक आरआरबी एनटीपीसी से रिलेटेड रहेगा। फ्रेंड, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है एनालिसिस ऑफ आरआरबी एनटीपीसी फॉर टाइपिंग टेस्ट। आज का जो हम टॉपिक है वो बेसिकली कट ऑफ से रिलेटेड रहेगा कि टाइपिंग टेस्ट के लिए किस रीजन में क्या क्या कट ऑफ गई है। फ्रेंड, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के एंड में हम टाइपिंग टेस्ट के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या क्या करना है, हमें उसके लिए स्ट्रेटजी क्या बनानी है। चलिए देखते हैं। ये है आपके आरआरबी की 22 कट ऑफ फॉर जूनियर अकाउंटेंट कम टाइपिस्ट। ठीक है, तो ये आप देख लीजिए। इसमें जो आरआरबी इलाहाबाद की कट ऑफ गई है वो काफ़ी हाई गई है। ठीक है, 88.82 जनरल। ठीक है, इसमें आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि जैसे इलाहाबाद में जैसे NWR और NR होता है, ठीक है, तो रीज़न 2 होते हैं। हमने जो मिनिमम उसकी जो कट ऑफ गई है उसके हिसाब से यहाँ पे मेंशन किया है। ठीक है, जब आप उसको देख लेंगे, ठीक है, जब यहाँ से आप मैच कर लेंगे, अगर आप उस लिस्ट के अंदर हैं तो आपके इस कट ऑफ से ऊपर मार्क्स होंगे। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। जनरल की बात करें तो 88.8, OBC की बात करें तो 85.9, SC की बात करें तो 78.8, ST की बात करें तो 73.6। ठीक है, अब बात करते हैं मुंबई की। इसमें जो कट ऑफ गई है 86 फॉर जनरल, 83 फॉर OBC, 76 फॉर SC, 73 फॉर ST। इसमें 2 पोस्टों की और हमने लिखा है, ये OH है, यहाँ O6H हो गया है। ठीक है, इसको जरा ठीक कर लीजिएगा। SRD OH, इसमें जो कट ऑफ गई है वो गई है आपकी 57.43 और SRD HH में 26.11। एक्स सर्विसमैन की हमने कट ऑफ नहीं मेंशन की है, सॉरी फॉर डैट, क्योंकि लिस्ट काफ़ी बड़ी हो जाती इस वजह से। नेक्स्ट बात करते हैं आरआरबी अहमदाबाद। आरआरबी अहमदाबाद में कोई भी जूनियर अकाउंटेंट की पोस्ट नहीं थी, इसलिए यहाँ पे कोई मेंशन नहीं किया है। आरआरबी अजमेर की बात करें तो यहाँ पे भी कोई पोस्ट नहीं थी इसकी, इसलिए यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। आरआरबी पटना की बात करें तो यहाँ पे भी कोई पोस्ट नहीं थी, तो इसलिए इसकी कोई कट ऑफ नहीं है। आरआरबी भुवनेश्वर की बात करें तो यहाँ पे जनरल की जो कट ऑफ गई थी वो 83.3। ठीक है, OBC की कोई पोस्ट नहीं है, सॉरी, और उसके बाद SC की बात करें तो 72.085, ST की बात करें 62.73, आरआरबी कोलकाता की बात करें तो 90.59, OBC में 83.48, SC की 77.07, ST पे कोई भी कट ऑफ मेंशन नहीं थी। सिलीगुड़ी में कोई पोस्ट नहीं थी जूनियर अकाउंटेंट की, इसलिए कोई भी कट ऑफ नहीं है। मालदा की बात करें तो इसमें 2 की कट ऑफ मेंशन है, 76.31 फॉर जनरल, 73.01 फॉर OBC। चंडीगढ़ में कोई भी कट ऑफ नहीं है। आरआरबी गोरखपुर की बात करें तो यहाँ पे जो कट ऑफ गई है वो 87.92, OBC में ये कट ऑफ गई है 82.82, SC में जो कट ऑफ गई है 71.6667। आरआरबी बेंगलोर की बात करें तो 77.64, OBC में 74.2, SC में 61.9 एंड ST में 60.8। त्रिवंतपुरम में 83.4, उसके बाद 82.3 फॉर OBC, 72 फॉर जनरल, 67.4 फॉर ST। आरआरबी चेन्नई की बात करें तो 76.5 फॉर जनरल। ठीक है, OBC में कुछ भी नहीं, 69 फॉर SC, 64.4 फॉर ST। एक भोपाल और है, वो भोपाल थोड़ा सा स्लाइड के नीचे रह गया है, उसके हम बारे में बाद में डिस्कस कर लेंगे। अब बात करते हैं इसकी गुवाहाटी का अभी तक पोर्टल नहीं खुल पा रहा है। ठीक है, सर्वर का इशू आ रहा है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे कोई भी मेंशन नहीं करी है। बात करते हैं बिलासपुर की। बिलासपुर में जनरल की कट ऑफ 81.3, OBC का इसमें कोई भी कट ऑफ मेंशन नहीं थी। SC में 67.57, ST में 60.29। रांची की बात करें तो 77.8 फॉर जनरल, 76.3 फॉर OBC, 63.7 फॉर SC, 61.9 फॉर ST। मुजफ्फरपुर और सिकंदराबाद में कोई भी कट ऑफ मेंशन नहीं है, मतलब कोई भी पोस्टें नहीं थी, इसलिए कुछ भी नहीं है। जम्मू एंड कश्मीर में OBC की कट ऑफ 72.2223 और ST में 52.23367। अब बात करते हैं सीनियर क्लर्क की।
ठीक है। सीनियर क्लर्क में अगर बात करें आरआरबी इलाहाबाद की तो बहुत हाई कट ऑफ गई यहाँ पे 87.64, ओबीसी की 85.66, एससी की 78.31, एसटी की 71.84। उसके बाद आरआरबी मुंबई की बात करें तो 85.4 फॉर जनरल, 83.3 फॉर ओबीसी, 76.3 एससी और एसटी की 73.3, एसआरडीओएच की 55.04 और एसआरडीएचएच की 28.09। अहमदाबाद में कोई भी सीनियर क्लर्क की पोस्ट नहीं थी, इसलिए कोई भी कट ऑफ नहीं है उसमें। आरआरबी अजमेर में 88.03, 85.01 फॉर ओबीसी, 79.9 एससी एंड 73.82 फॉर एसटी। आप देख पा रहे होंगे कि जहाँ पे वैकेंसी कम हो गई थी, ठीक है, तो वहाँ पे कट ऑफ बहुत हाई जा रही है, ठीक है, तो ये एक बहुत ही अलग ही बात है। दूसरी बात देखें आरआरबी पटना की, इसमें कोई भी सीनियर क्लर्क की पोस्ट नहीं थी, इसलिए कोई भी मेंशन कट ऑफ नहीं है यहाँ पर। आरआरबी भुवनेश्वर की बात करें तो ओबीसी की 81.5, यहाँ पे एससी की 69.64, कोलकाता की बात करें तो 85.29491, ओबीसी की 82.57, एससी की 76.76, एसटी की 68.93, सिलीगुड़ी की बात करें तो 79.66, ओबीसी में 77.08, एससी में 72.48, एसटी में 63.03। मालदा की बात करें तो 75.13, ओबीसी में 73.9, एससी में 66.4, एसटी में 55.64। चंडीगढ़ में बात करें तो यहाँ पे जो कट ऑफ गई है 89.47, ठीक है, इसमें हर जगह इस चंडीगढ़ में सभी की कट ऑफ बहुत हाई गई है, ठीक है। ओबीसी में 86.55, 78.9 फॉर एससी, 71.80 फॉर एसटी। गोरखपुर में 83.02 फॉर जनरल, 81.3 फॉर ओबीसी, 70.6 फॉर एससी, 65.03 फॉर एसटी। बेंगलुरु में 77.03 जनरल, 73.43 ओबीसी, 61.72 फॉर एससी, 60.52 एसटी। त्रिवंतपुरम की बात करें तो 83.58 फॉर जनरल, 82.06 फॉर ओबीसी, 72.79 फॉर एससी, 66.65 फॉर एसटी। चेन्नई की बात करें तो 76.77 फॉर जनरल, ओबीसी की कोई भी कट ऑफ मेंशन नहीं थी यहाँ पर। एससी की 69.89, 64.36 फॉर एसटी। भोपाल की बात करें तो 84.99, उसके बाद ओबीसी की 74.10, 67.25 फॉर एससी और 83.09 फॉर। इसको थोड़ा सा सही कर लीजिएगा, ये जो भोपाल की है कट ऑफ वो भी इधर एक शिफ्ट करना है, ठीक है। ओबीसी की 83 पॉइंट कुछ है और उसे कहते हैं उसके बाद एससी की 74 पॉइंट कुछ और एससी एसटी की 67 पॉइंट, ठीक है, तो ये थोड़ा सा कट गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं। गुवाहाटी की कोई भी कट ऑफ अभी तक नहीं मिल पाई है क्योंकि अभी इसका सर्वर डाउन है। बिलासपुर की बात करें तो 81.009 फॉर जनरल, 79.65 फॉर ओबीसी, 66.85 फॉर एससी, एसटी कोई कट ऑफ मेंशन नहीं थी। रांची की बात करें तो 78.6 फॉर जनरल, 75.97 फॉर ओबीसी, 64.22 फॉर एससी, 62.17 फॉर एसटी। मुजफ्फरपुर में कोई भी पोस्ट नहीं थी इसलिए यहाँ पे ब्लैंक है। सिकंदराबाद में 81.8 फॉर जनरल, 80.5 फॉर ओबीसी, 73.67 फॉर एससी, 68.48 फॉर एसटी। जम्मू एंड कश्मीर में 79.35 फॉर जनरल, 72.34 फॉर ओबीसी, 68.61 फॉर एससी, 52.30 फॉर एसटी, ठीक है। तो ये टोटल कट ऑफ गई थी टाइपिंग टेस्ट के लिए। आप लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन, ठीक है, आप नेक्स्ट स्टेप के लिए आगे बढ़ चुके हैं। अब आप बात करते हैं कि टाइपिंग टेस्ट की आखिर कैसे प्रैक्टिस की जाए, क्या किया जाए। फ्रेंड, पहले तो आप कमेंट बॉक्स में हमें ये लिख के दीजिएगा कि आपको टाइपिंग टेस्ट वीडियो की रिक्वायरमेंट है कि नहीं, उसी के हिसाब से हम टाइपिंग टेस्ट का वीडियो जनरेट करेंगे, ठीक है। उसमें क्या हम ये बताएंगे कि आपको कौन कौन से सॉफ्टवेयर पे वर्क करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि विद इन मंथ का आपके पास टाइम है, जून के एंड तक में आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा।
और उसे कहते हैं उसमें कौन कौन से सॉफ्टवेयर आपको यूज़ करनी चाहिए। हिंदी या इंग्लिश में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न था, तो वो ये है कि अगर आपने फॉर्म में अगर फिल किया है, ठीक है, वैसे फॉर्म में फिल हुआ है कि नहीं हुआ है ये आप चेक कर लीजिए, ठीक है। अगर नहीं तो वहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आपको हिंदी में टाइपिंग करनी है या इंग्लिश में, ठीक है। तो हिंदी में दो ही टाइप के फॉन्ट पे आपको करना है, एक मंगल के बारे में और एक उसे कहते हैं, एक है आपका कृतिदेव, ठीक है। आप देख लीजिएगा कि आप किस पे सूटेबल हैं, ठीक है, और इसके अलावा किसी और पे ना करें, केवल इन्हीं दो पे ही फॉन्ट पे ही टाइपिंग टेस्ट कीजिए हिंदी में। और इंग्लिश में आप तो जानते ही हैं, सेम इसी तरीके से कीबोर्ड पे वर्क करना होगा आपको। लास्ट टाइम तक तो उसे कहते हैं टाइपराइटर था, इस बार तो ये है कि पीसीस अवेलेबल रहेंगे, आपको ऑनलाइन टाइपिंग देनी होगी तो बेटर है, ठीक है फ्रेंड। तो आपको इस चीज़ों पे भी देखना है, आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स पे डालिए कि आपको टाइपिंग टेस्ट में कोई हेल्प की रिक्वायरमेंट है कि नहीं, ठीक है। तो हम उसी के हिसाब से वीडियो बनाएंगे। अब तो ये वीक ख़त्म हो गया है, तो नेक्स्ट वीक से हम उसके लिए वीडियो भी जनरेट कर पाएंगे, आप हमें बताइएगा। ओके फ्रेंड, थैंक यू। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। कमेंट बॉक्स में आप अपनी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो या सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो उसे लिखिए। हमारे चैनल्स को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल्स को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे कि आपको हमारे अपडेट्स मिलते रहें। ओके फ्रेंड, थैंक यू।